हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, सर्दी का मौसम आ गया है और सर्दी का मौसम शुरू होते ही बड़े या बच्चे कितने भी हम ऊनी कपड़े पहने, कितना भी हम बचाव रखें, फिर भी सर्दी खांसी की समस्या हो ही जाती है। तो आज के वीडियो में मैं आपको खास तौर से एक घरेलू नुस्खा बता रही हूँ जो बहुत ही कामयाब है और टेस्ट किया हुआ है स्पेशली खांसी के लिए। किसी भी तरह की खांसी हो, सूखी या बलगम वाली, बच्चों या बड़ों सभी के लिए आप इस नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे बनाना बहुत आसान है। सिर्फ 2 चीजों की जरूरत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का घरेलू नुस्खा। पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा क्योंकि इस मौसम में इस नुस्खे की जरूरत सभी को है। तो दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक क्लीन बाउल ले लिया है मैंने। कोशिश करिए कांच का या चीनी मिट्टी का बर्तन लें आप, स्टील या प्लास्टिक को अवॉइड करें। अगला इंग्रेडिएंट यहाँ पर हमें चाहिए आंवला पाउडर। तो यहाँ आधा चम्मच आंवला पाउडर मैं ले रही हूँ। आंवला चूंकि विटामिन सी से भरपूर होता है इसलिए ये इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत हेल्प करता है और जब आपको जुकाम, खांसी, सर्दी लग जाती है तो आपकी इम्यूनिटी वीक होती है। तो ऐसी स्थिति में अगर आप विटामिन सी रिच फ्रूट्स का भी खाने में भी सेवन करें तो भी आपको जुकाम, सर्दी, खांसी को ठीक करने में मदद मिलती है। तो यहाँ पे हमने आंवले का चूर्ण ले लिया है। ध्यान रखिए आपको ताजा आंवला नहीं लेना है, आंवले का चूर्ण ही लेना है क्योंकि ताजा आंवला आपको ठंडक का असर देगा। इसीलिए दोस्तों, सर्दियों में च्यवनप्राश को गर्म दूध के साथ खाने की सलाह दी जाती है क्योंकि इसमें आंवला भरपूर मात्रा में होता है जो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है और सर्दी खांसी से आपको बचाता है भी। अब दूसरी चीज हमें चाहिए हनी यानी कि शहद। यहाँ पे आप शुद्ध शहद का इस्तेमाल करें। तो 1 चम्मच शहद मिलाना है आधा चम्मच आंवला चूर्ण में आपको। अच्छे तरीके से इसको मिला लें आप। और एक चीज यहाँ पे ध्यान रखिए, ये मात्रा बड़ों के लिए है एक बार में लेने के लिए। अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो इस क्वांटिटी को आधा कर लीजिए, यानी कि 1/4 चम्मच आपको लेना है आंवला और आधी चम्मच आपको लेना होगा शहद। तो हम यहाँ इन दोनों चीजों को बहुत अच्छी तरीके से मिला ले रहे हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसको लेना कैसे है। और इतने शहद में आपको देखने से लग रहा है कि नहीं मिल पाएगा, पर आप थोड़ी देर मिलाते रहिए, अच्छे से मिल जाएगा। आंवला चूर्ण जितना बारीक आप लेंगे, इसको खाते वक्त आपको या बच्चों को खिलाते वक्त उतनी ही आसानी होगी। दोस्तों, इसके सेवन का तरीका भी बहुत ही आसान है। ये देखिए, एक बार में करीब 1 चम्मच भर के मिश्रण तैयार हो गया है। इसे आपको इसी तरीके चम्मच में लेकर चाट लेना है। इसके बाद पानी नहीं पीना है तुरंत ही, कम से कम 10 से 12 मिनट आप इसके बाद पानी ना पिएं। और जब आपको खांसी है तो जब भी आप पानी पी रहे हैं हल्का गुनगुना पानी पिएं। इसे दिन में 2 बार जरूर लेना है और एक बार आप दिन में कभी भी ले लें और दूसरी बार रात को सोने से पहले जरूर लें, जिससे कि आपको रात में भी खांसी ना आए और आपको पूरा फायदा मिल सके। बहुत ज्यादा खांसी होने की स्थिति में 3 बार तक भी इसका सेवन किया जाता है, लेकिन बच्चों के लिए 2 बार ही काफी होगा और क्वांटिटी हाफ रखनी है आपको। तो आई होप दोस्तों आज की रेमेडी आपको पसंद आई होगी, आप जरूर ट्राई करेंगे, बहुत ही इफेक्टिव है, जरूर ट्राई करिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा क्योंकि ये जानकारी सर्दियों में बहुत से लोगों के काम आ सकती है। तो फेसबुक, व्हाट्सएप जहां भी आप चाहें इसको शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस तरह के वीडियो देखते रहने के लिए इसे सब्सक्राइब कर लें। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।